गाइस आप जानते ही होंगे कि ये जो ब्रिज है इसके पास बहुत सारे एनिमी स्नाइपिंग करते हैं ब्रिज के पास से। बैकपैक भी फुल हो चुका है गाइस। हमें जल्दी से लेवल 2 का बैकपैक मिल जाए तो फिर खेलने में मज़ा आएगा। हम MP5 नहीं, हम M14 ही उठाएंगे। शॉटगन को नहीं, हम MP5 नहीं उठाएंगे। ओके गाइस, हमको ग्लू वर्ड मिल चुका है। चलिए, सेफ जोन बहुत दूर बना है। किसी ने UAV अल्ट्रा। ओके, एनिमी कार में एनिमी है। अभी हमको अभी तक एक भी किल नहीं मिला है। हमको अभी तक एक भी एनिमी नहीं दिखा है। नहीं दिखा है